जी, अस्सलामुअलैकुम महद अली फ्राम होराइज़न मोबाइल्स। जी, तो आप भी गेमर्स हैं और आप भी एक परफेक्ट हैंड फ्री की तलाश में हैं, क्योंकि आपको लेफ़्ट एंड राइट साउंड का आइडिया नहीं हो रहा और फ्रीक्वेंसीज़ जो डिफरेंट लो एंड हाई नोट्स होते हैं उनका आपको नहीं पता चल रहा। तो पेशे खिदमत है आपकी खिदमत में पेश नज़र है रोनिन का प्रोडक्ट R-007 ब्रांड ऑफ द ईयर अवार्ड 2020, जिसमें एक एक्स्ट्रा माइक आता है जिससे आपकी आवाज़ जो है वो बहुत क्लियर हो जाती है। और इसका ये डिज़ाइन आप चेक कर सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। जी ये देखिए, ये हैंड फ्री का डिज़ाइन है। ये एक्स्ट्रा माइक आता है जो कि आप यहाँ लेफ्ट साइड में इसे प्लग इन कर लेते हैं यहाँ पे। ठीक है, ये जब आप लगाएंगे तो आपको ऐसा फील होगा जैसे कि आप किसी कॉल सेंटर में बैठे हैं। ठीक है, इजीली एडजस्ट हो जाती है और ये यहाँ पे आ जाएगा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला इसकी वजह से। ये डिज़ाइन चेक कर सकते हैं, रोनिन मेंशन है ऊपर और ये मॉडल है रोनिन का R-007। तो अगर आप गेमिंग के लिए इस हैंड फ्री को कंसीडर करना चाहती हैं तो ये एक अमेजिंग प्रोडक्ट है। ठीक है, थैंक यू।